अस्सलाम वालेकुम। एक बार फिर से लाया हूँ बिलाती मेंढा। 2 दांत है, 60 से 65 केजी वज़न है, गुलाबी चमड़ी में माशाल्लाह। क्वालिटी देखो बिलाती मेंढा माशाल्लाह, बहुत ही खूबसूरत ही माशाल्लाह। क्वालिटी एक नंबर जानवर, फाइटर जानवर है माशाल्लाह से, बहुत ही खूबसूरत जानवर है। आप देख सकते हैं। जिस भाई को लेना है डिस्क्रिप्शन में नंबर दिया गया है, या व्हाट्सएप पे संपर्क कर ले या कॉल कर ले। जल्लल्लाह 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 हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी क़ल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह हस्बी रब्बी जल्लल्लाह माफी क़ल्बी गैरुल्लाह नूर मोहम्मद सल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह। तो बहुत ही समय कंपटीशन है और महंगाई है, लेकिन कस्टमर मानता नहीं ना, बात की किया है। अब कहे 550 लगा दे, तुम का तो 500 कौन वाली